एक्सपर्ट कमेटी ने कहा, और आपको मालूम है आपके जगतपुर गांव के लिए क्या कहा कि जो दिल्ली सरकार का जो सेक्रेटरिएट है नया वाला, जहां हमारी मुख्यमंत्री जी बैठती है, ये भी ओजोन में है। ये जो आपका अक्षरधाम मंदिर है, ये भी ओजोन में है। आप मुझे बताइए, इसके लिए जो अधिकारी जिम्मेवार हैं, ऐसे लोगों के हाथ में हथकड़ी डालकर इनको जेल में डाल देना चाहिए। हम मैदान छोड़ के भागने वाले नहीं हैं, इस बात को याद रखना। और हमारी लड़ाई यहीं तक सीमित नहीं है, ओजोन तो हटाना पड़ेगा, लेकिन इसके साथ साथ कौन अधिकारी इसके लिए जिम्मेवार थे, किसके बात पर लापरवाही हुई, उसकी सजा भी तय करनी पड़ेगी।